अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं सजाद अली टेकपीडिया से। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने बोया के दो एक्सटर्नल माइक का कंपैरिजन करने वाला हूं। एक का मॉडल है बोया BYMM1 माइक। ये ऑन कैमरा माइक है, इसको व्लॉगिंग वाला माइक भी कहते हैं या इसको आप जनरल ऑडियो कैप्चर करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा जो मॉडल है उसका नाम है बोया BYM1 माइक। ये लेवलियर माइक है, ये कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट को कैप्चर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये जो बोया का BYMM1 माइक है ये स्मार्टफोन या DSLR के ऊपर ही फिट हो जाता है, लेकिन जो बोया BYM1 माइक है वो यहाँ पर शर्ट के ऊपर ही क्लिप हो जाता है। ये है बोया BYMM1 माइक। इसका इस्तेमाल करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। इसके बॉक्स में दो किस्म की TRR केबल आती हैं। एक जो ये वाली TRR केबल है इसको आपने सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन के साथ इस्तेमाल करना है, और जो ये वाली TRR केबल है इसको आप सिर्फ और सिर्फ DSLR के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इस माइक के अंदर किसी भी किस्म की बैटरी नहीं है। ये है बोया BYM1 माइक, लेवलियर माइक है। इसका भी इस्तेमाल करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। ये इस तरीके से शर्ट के ऊपर क्लिप हो जाएगा, बड़ा ही बेहतरीन फिट हो जाएगा। इसके अलावा ये है इसका पैनल के ऊपर इसका बटन है, इसको ऊपर करेंगे तो इसको आप DSLR के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको नीचे करेंगे तो इसको आप स्मार्टफोन के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। पैनल के अंदर ही छोटी सी बैटरी है, नॉर्मल घड़ी वाला ही सेल है। ये सिर्फ और सिर्फ तब इस्तेमाल होगा जब आपने इस माइक को DSLR के साथ यूज करना हो। अदरवाइज अगर आप इसको स्मार्टफोन के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस सेल की जरूरत नहीं है। अब मैं इसको बंद कर रहा हूं। इस वक्त आप मेरी ऑडियो पोको X3 के बिल्ट इन माइक के जरिए सुन रहे हैं। तो अब मैं बोया BYMM1 माइक ऑन कैमरा माइक को सेटअप करता हूं। ये रहा बोया BYMM1 माइक। इसके साथ मैं ये वाली TRR केबल जो स्मार्टफोन के लिए है डेडिकेटेडली, इसको मैं यहां पर इस तरीके से फिट कर रहा हूं। अब मैं इसको पोको X3 के साथ कनेक्ट करता हूं। तो अब मैंने बोया BYMM1 माइक ऑन कैमरा माइक को सेटअप कर लिया है, पोको X3 के साथ कनेक्ट कर लिया है। आपको मेरी ऑडियो क्वालिटी में भी बहुत ज़्यादा फर्क महसूस हो रहा होगा। और अब मैं बोया BYM1 माइक जो लेवलियर माइक है इसको सेटअप करने लगा हूँ। इसको पोको X3 के साथ कनेक्ट करने लगा हूँ ताकि आप लोगों को ये पता चल सके कि बोया का BYMM1 माइक की ऑडियो क्वालिटी कैसी है और बोया BYM1 माइक की ऑडियो क्वालिटी कैसी है। जी, तो मैं अब इसको इस तरीके से शर्ट के ऊपर यूँ फिट कर रहा हूँ, और जो ये 3.5 mm जैक है यहाँ से मैं इसको पोको X3 के साथ कनेक्ट करने लगा हूँ। तो अब मैंने बोया BYM1 माइक को भी पोको X3 के साथ कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पैनल से भी मैंने इसको स्मार्टफोन के ऊपर ही सेट किया हुआ है, आप इसको वीडियो में देख सकते हैं। अब आपको ऑडियो क्वालिटी में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क महसूस हो रहा होगा। बेसिकली बोया BYMM1 माइक जनरल ऑडियो को कैप्चर करने के लिए इस्तेमाल होता है, इसीलिए जो इसके साथ TRR की जो दो केबल्स आती हैं वो छोटी छोटी होती हैं, क्योंकि ये DSLR और स्मार्टफोन के ऊपर ही फिट होता है। लेकिन जो बोया का BYM1 माइक है ये कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट के लिए यूज़ होता है, इसीलिए ये बिल्कुल शर्ट के ऊपर ही फिट होता है। ऑल्दो जो इसकी वायर है वो 18 फुट लंबी है, ताकि DSLR और स्मार्टफोन को आप थोड़ा डिस्टेंस से भी रखकर ऑडियो और वीडियो कैप्चर कर सकें। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियोज़ मिलती रहे। फिलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।